सो हे गाइस, वंस अगेन वेलकम बैक टू द चैनल। आज अपने पास बहुत ही बेहतरीन बाइक है। ये देख सकते हैं आप लोग, BMW की 310R नेकेड वर्जन है जो देख रहे हैं। एक बार आप लोग इसका पहले लुक देख लीजिए। जैसे कि मैंने आप लोग को बताया था कि जो अपनी NS है वो अभी गई हुई है, थोड़ा सा उसमें काम आ गया, थोड़ा सा उसमें प्रॉब्लम आ गया, तो 2-3 दिन उसमें लगेगा। जब तक वो ठीक हो जाता है तब तक आप लोग के लिए मैं जो ब्लॉग है वो 220 पे आप लोग को देखने को मिलेगा और कुछ अदर बाइक्स पे भी। तो आज मेरे पास ये BMW 310R है, नेकेड वर्जन आप लोग देख सकते हैं। तो आज मतलब ये कैसा रिएक्ट करती है हाईवे के ऊपर और इसका क्या स्पेसिफिकेशन है, सारा कुछ मतलब आप लोग को इस वीडियो में देखने को मिलेगा और आप लोग होपफुली वीडियो को एंजॉय करेंगे। ये मेरा फर्स्ट टाइम होगा जब मैं ये 310R मतलब राइड करूंगा, तो ये मेरा कैसा एक्सपीरियंस होने वाला है 310 पे मैं आप लोग से सारा शेयर करूंगा। ठीक है, फटाफट से चलिए इसको चलते हैं, राइड करते हैं। तो भाई सब मैं आ गया हूँ हाईवे पे, ये देख सकते हैं आप लोग। ये सब कुछ भी ट्राई ना करिए, ठीक है। आप लोग को सामने से एक बार ये बाइक का लुक दिखा देते हैं। ये फ्रंट से देखिए बाइक का कुछ लुक देखिए, ऐसा दिखता है फ्रंट से। और इसमें आप लोग को USD मिल जाता है और यहाँ पे एक BMW का बैजिंग और यहाँ पे एक BMW का लोगो देख रहे हैं। बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है बाइक। ये मैं आप लोग को बता दूँ, ये कलर स्कीम भी बहुत प्यारा है। इसमें जितना भी कलर है वो सारा बहुत प्यारा लगता है। और बाइक देखिए थोड़ा सा गंदा हो रखा है, थोड़ा सा इसको आप लोग इग्नोर करिएगा क्योंकि बारिश का टाइम है, तो इस वजह से बाइक बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है। तो आप लोग को इसका एक बार मीटर कंसोल दिखा देते, ठीक है। ये कुछ ऐसा दिखता है, बड़ा ही सिंपल सा है। अच्छा, इसका मीटर कंसोल, यहाँ पे ट्रिप, यहाँ पे गियर पोजीशन, यहाँ पे टाइम, यहाँ से आप लोग टॉगल कर सकते हैं। ये देखिए फ्यूल रेंज भी यहाँ पे दिखा रहा है। अब वीडियो को लाइक और शेयर, थोड़ा सपोर्ट करिए यार अपने भाई को, तब तो मज़ा आएगा। चलिए फिर, ये फर्स्ट गियर एंगेज, फर्स्ट गियर यहाँ से आप लोग को दिख रहा होगा, ये देखिए। चलिए चेक करते हैं इसका कि ये मतलब इसका गियर टेस्ट करते हैं, सारे गियर में ये कितना स्पीड बना रही है। और इसमें आप लोग को 34 PS का पावर मिल जाता है और इसमें 28 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है। और ये जो फ्यूल टैंक आप लोग देख रहे हैं ये 11 लीटर का है फ्यूल टैंक। तो चलिए पहले फर्स्ट गियर इसका चेक करते हैं। ओहो, बहुत अच्छा पुल कर रही है बाइक, बहुत अच्छा। ब्रेकिंग भी देखिए बहुत अच्छा, आप लोग ये देख सकते हैं, देख रहे हैं, बहुत अच्छी ब्रेकिंग है इसका। और ये इसका आप लोग को एग्जॉस्ट नोट एक बार सुना देते हैं आप लोग को। एक बात इसका बहुत अच्छा है, जो लिमिटर और सारे बाइक्स में जो इतना बैक मारने लगता है, जैसे लिमिटर हिट हुआ तो बाइक बहुत ज़्यादा बैक मारने लगता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसका लिमिटर हिट कर रहा है, बहुत माइनर सा पता चल रहा है। और 11 साढ़े 11,000 RPM लास्ट जा रहा है। फर्स्ट गियर इसका चेक करते हैं, ठीक है। 56, 80, 103, थर्ड गियर 103 गई है। फोर्थ गियर 126 गई है यार, सॉलिड एकदम। फिफ्थ गियर देखते हैं, फिफ्थ गियर पता ही नहीं चल रहा है हिट कहाँ पे हो रहा है। फिफ्थ गियर में 140 गई है। नेकेड है, थोड़ी स्ट्रगल कर रही है, पता है 140 के बाद थोड़ी स्ट्रगल कर रही है। फुल थ्रॉटल है, देखिए ना।
बहुत ट्राई किया बट 143, 144, 145 ऐसे ही गई है। ऐसा क्यों अब ये मुझे नहीं पता, बट ये पुल तो बहुत अच्छा कर रही है। हो सकता है काफ़ी टाइम से ये मतलब ये कभी अच्छे से हाई स्पीड पे चली ना हो इसकी वजह से, या फिर कोई और रीज़न हो, ये मुझे नहीं पता। बट बाइक बहुत अच्छा पुल कर रही है, बहुत अच्छा पुल कर रही है। एक बार इसका 0 to 100 चेक करते हैं एकदम प्रॉपर, बजरंगबली का नाम लेके। चलिए फिर 0 to 100 इसका चेक करते हैं, मस्त एकदम एक प्रॉपर लॉन्च देके। क्या टाइमिंग आया होगा मुझे ये नहीं पता, इसका मुझे आइडिया नहीं है, बट मैं इसको लॉन्च अच्छा किया था। एक सेकंड अटेम्प्ट, फिर से एक और अटेम्प्ट करते हैं इसका 0 to 100 का। थर्ड गियर में 104 टच कर देते। अब आप लोग को इसका मीटर क्लियर दिख रहा होगा। एक बार और आप लोग को इसका एग्जॉस्ट नोट सुनाते हैं खड़े होके, एक सेकंड। तो ये रहा एग्जॉस्ट नोट। 56 फर्स्ट गियर में, 81, 102, 127 फोर्थ गियर पे। फिफ्थ गियर पे 139। पहले नगर पालिका को बुला, गड्ढा भेजे। अरे देर बाद में सुरक्षित होगा, पहले गड्ढा सुरक्षित करा। बहुत बम्प है यार, ये वाले रोड भी बहुत ज़्यादा बम्प है, बहुत बम्प है, दिमाग खराब हो जाता है। 150 के बाद इसको थोड़ा सा स्ट्रगल हो रहा है, और वैसे तो बाइक बहुत अच्छा पुल कर रही है, बहुत अच्छा। कहीं पे भी वाइब्रेशन, कहीं पे कुछ भी नहीं फील हो रहा है। अगर आप एक नेकेड स्पोर्ट्स कैटेगरी में आप अगर जाना चाहते हैं तो ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। एग्जॉस्ट का साउंड बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। तो यार कैसा लगा वीडियो आप लोग को, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर से। चलिए फिर मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, लव यू ऑल गाइज।